अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ कमल आबदी, सीनियर जर्नलिस्ट एंड अ वाइट हाउस कॉरेस्पॉन्डेंट। टुडे आई एम लाइव फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ एनजे डिजिटल टीवी। इट इज अ ग्रेट ऑनर फॉर मी टू कम अप टू द स्टूडियोज ऑफ एनजे डिजिटल टीवी पाकिस्तान स्टूडियोज एंड हैव होल्ड अ डिस्कशन ऑन द करंट पाक एंड यूएस रिलेशंस एंड ऑल्सो टू डिस्कस इन डेप्थ अबाउट द व्हाइट हाउस हिस्टोरिक व्हाइट हाउस विजिट। And with me, I will have Junaid Jahangir to join with me as my co-host. So, let me add him up. As you know, right now I'm live from Pakistan studios of NJ Digital TV, and today Prime Minister Imran Khan, Prime Minister His Excellency, has reached back to Pakistan, and after a very historic visit, he is being lauded as one of the most historic visit of current US and Pakistan relations. I'm waiting for my co-host to join, and my co-host is there's some technical issues with my co-host, so please be patient. Yes, and so as you know, on 20th July, Prime Minister of Pakistan reached US, and on 21st July, he held one of the most historic community address, which turned into more of an election rally as put up by his opposition. लेकिन वो opposition rally कम थी और यकीन माने एक community address और एक भरपूर पाकिस्तानी community में जो जज्बा था वो कभी भी नहीं देखा गया वॉशिंगटन डीसी में। मेरी याद में सिंस फोर इयर्स आई हैव बीन कवरिंग प्रेसिडेंट ट्रंप्स ऑल इंटरनेशनल ट्रिप्स, और जितने भी लोगों का आना है व्हाइट हाउस में और उससे रिलेटेड ब्राजील, इटली, फ्रांस, आपके जितने भी सारे मुल्क के जो वर्ल्ड लीडर्स और सारे लोग जो आए, इतना भरपूर अंदाज में कम्युनिटी में जो जोश और खरोश था वो कभी नहीं देखा। एंड इट इज really one of the most historic visit. So I am just trying to connect with my co-host Junaid Jahangir, and as soon as he is here, so I'm going to take him online. So you can also type in your comments here and ask us question about the recent Pakistani His Excellency Imran Khan visit to US. And indeed, I have not seen as yet one of the most a very warm welcome. So we have Junaid Jahangir here. Hi Junaid, how are you? Can you just say hi? So we have our anchor Junaid Jahangir from Canada studios, and he's also going to add in the discussion of Prime Minister Imran Khan visit to Washington DC, and we are going, this discussion is to focus on the White House meeting which was held on Monday 22nd July at 12:05 noon, and it lasted around 1 hour 40 minutes. And after that, it was divided into two meetings. One meeting was Oval Office, and it was one of the most unprecedented. मैंने जितने भी अभी तक कवर किया है ओवल ऑफिस में वर्ल्ड लीडर्स की प्रेस कॉन्फ्रेंस और प्रेस गैगल, उसमें ये बहुत फ्रेंडली, जो मैं बात पॉइंट आउट करना चाह रही हूँ, इट वॉज वन ऑफ द मोस्ट फ्रेंडली। और प्रेजिडेंट ट्रंप ने ये
बहुत क्लियरली और मुस्कुरा के कहा था, आई वांट पाकिस्तानी रिपोर्टर्स टू कम अप एंड आस्क क्वेश्चंस विद मी, बिकॉज हम मेरे जो अपनी तरफ लेफ्ट साइड पे यूएस मीडिया था और सामने राइट साइड पे पाकिस्तानी मीडिया था, तो उसने लेफ्ट साइड पे इशारा कहा कि दिस इज फेक न्यूज, बट आई एम ग्लैड टू हैव पाकिस्तानी रिपोर्टर्स। उन्होंने सहाफियों का भी बहुत पुरजोश उन्होंने वेलकम किया और काफी टाइम मिला पाकिस्तानी रिपोर्टर्स को सवालात पूछने के लिए। तो जुनैद आप बताएं प्लीज, आप कुछ कहें। इस वक्त जो है कुछ हमें टेक्निकल मुश्किलात आ रही है और जैसा कि आप आपसे अभी मैंने कहा कि दिस वाज वन ऑफ द मोस्ट हिस्टोरिक विजिट ऑफ एनी प्राइम मिनिस्टर, वन ऑफ द हिस्टोरिक विजिट्स ऑफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, and the main focus was indeed Afghan Pakistan role in Afghanistan peace process, but apart from that our military leadership played a great role in enhancing our image, aur general bajwa ki bhi president trump se mulaqat hui thi aur bade wo log muskuraye aur pura president trump ne oval office ke baad unko ek personal tour diya jo ki maine waqai nahi kar dekha, क्योंकि अमूमन होता है कि जो वर्ल्ड लीडर आता है उसका हैंडशेक होता है, प्रेस टेकआउट होता है, उसके बाद वो अंदर ओवल ऑफिस में जाते हैं और जो भी उनका हैंडशेक होता है और वहां पे प्रेस कॉन्फ्रेंस या प्रेस गैगल होता है, उसके बाद वो डायरेक्ट ईस्ट रूम में ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। ऐसा खुशगवार और फ्रेंडली विजिट जो है वो बिल्कुल भी नहीं देखा, और उससे ज्यादा जो बाहर जो स्ट्रीट्स वॉशिंगटन डीसी के जो स्ट्रीट्स में जो जोश और बलबला, और हमारे जो सारे पाकिस्तानी कम्युनिटी मेंबर्स वर्जीनिया और मैरीलैंड से नहीं थे, डीएमवी एरिया से, बल्कि न्यू जर्सी, न्यूयॉर्क, बोस्टन, शिकागो, आयवा, टेक्सास। अच्छा एक बात मैं खासतौर पॉइंट आउट करूंगी कि स्पेशल कार रैली वॉज अरेन्ज, कार रैली वॉज लेड बाय वन ऑफ द लीडिंग आर कम्युनिटी लीडर्स, और कोई कम अज कम 100 से 150 गाड़ियों का जो आप सोच सकते हैं मंजर, ऐसा लग रहा था जैसे जलसा है और कोई इलेक्शन वोट डालने जा रहे हो, लेकिन ऐसा नहीं था। वो लोग सब पाकिस्तान का फ्लैग लेके और पहुंचे कैपिटल एरिना। 4 बजे का वक्त था प्राइम मिनिस्टर के खिताब का, लेकिन थोड़ा रश बहुत हो गया था इसलिए वो 5 बज गए, और उनका जो ब्रीफ जो एड्रेस था इट रिवॉल्व अराउंड फोकसिंग के हम यहाँ पे जो पाकिस्तान है हम किसी से कम नहीं है, और उसमें मैं कहती हूँ कि मुझे वर्ल्ड कप का जो एक इमरान खान था वो मुझे पोडियम पे नजर आए कि वो ऐसे अब हमारे पाकिस्तान और पाकिस्तानी कम्युनिटी को इस तरह मोटिवेट कर रहे थे जैसे कि अभी ये पूरे के पूरे क्रिकेट के 11 मेंबर होते हैं, बल्कि 20,000 लोग पूरी उसकी टीम हो गई थी, तो मुझे ऐसे फील हुआ। बहरहाल वो 40-50 मिनट का एड्रेस था, उसके बाद वो अपने कांग्रेसमैन और उनकी मीटिंग्स की थी वो उसके लिए चले गए, और उस काफी देर लोग बहुत खुश रहे, उसके बाद काफी इधर उधर, मैं आपको साइड लाइन पे बता रही हूँ क्या हुआ कि काफी काफी जो हमने देखा कि वहाँ के मशहूर जो रेस्टोरेंट्स हैं खासतौर सकीना हलाल ग्रिल, वहाँ पे सब गए, खाना पीना हुआ, सब लोग बाल बच्चे, अच्छा बुजुर्ग भी आए थे, व्हील चेयर पे भी लोग आए थे, तो ये दिस वॉज रियली, और कैनेडा से भी बसें भर के गई जैसे कि आपको पता है कनाडा से भी काफी लोग आए, टोरंटो से बकायदा एम्बेसडर ब्रिज से, डेट्रॉयट पीस ब्रिज, वहां से काफी लोग आए, और बस में भी आए, कार रैली की सूरत में भी आए, तो आई विल जस्ट गिव इट 100 out of 10, इट वाज अ परफेक्ट कम्युनिटी एड्रेस एंड कम जलसा, तो इसलिए वी वॉन्ट इग्नोर द फैक्ट कि इट वॉज थोड़ा सा अपोजिशन लीडर नवाज शरीफ के बारे में उन्होंने कहा, वो नहीं कहना चाहिए था, लेकिन बहरहाल ओवरऑल बहुत अच्छा इवेंट। उसके बाद दूसरे दिन 22 जुलाई जुनैद आप अगर सुन रहे हैं मुझे तो प्लीज आप कुछ टाइप करें, और आपको मैं कनेक्ट करने की कोशिश कर रही हूँ, लेकिन आप फिलहाल ऑनलाइन, मुझे यहाँ से सर्वर में मसला आ रहा है, पाकिस्तान स्टूडियो से मैं आपको ले नहीं पा रही हूँ, तो मैं आपको बस इन शॉर्ट आपको बता देती हूँ कि बहुत अच्छा ओवल ऑफिस की मीटिंग रही, और 12:05 एग्जैक्टली ओवल ऑफिस के सामने प्रेसिडेंट ट्रंप खुद आए, ब्लैक लिमोज़ीन पे इमरान खान, उनके हमरा शाह महमूद कुरैशी थे, एक हैंडशेक हुआ,
फोटो आप हुआ, उन्होंने बड़े मुस्कुरा के और शर्मा के उन्होंने वेव किया प्रेस रिपोर्टर्स को, फिर प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ वो ओवल ऑफिस में गए, उन्होंने उनको वेलकम किया, हैंडशेक हुआ एक, उसके बाद फिर उन्होंने फॉरन रिपोर्टर्स से कहा कि आप सवालात करें। तो उसपे ज्यादातर जो सवालात है अफगानिस्तान पीस प्रोसेस और एक मीडिया सेंसरशिप के बारे में भी बात हुई थी, तो जिसपे उन्होंने मुस्कुरा के कहा कि सबसे ज्यादा मुझे 10 माह हुए प्राइम मिनिस्टर बने हुए और सबसे ज्यादा तनकीद जब मैं ही फेस करता हूँ और मैं इस वक्त खड़ा हूँ और मेरे सामने पाकिस्तानी मीडिया है, ना कि सिर्फ स्टेट मीडिया, तो आप सोच लें कि हम लोग एक हम आजादी सहाफत में यकीन रखते हैं। जी आप प्लीज आप लोग वेट करें, यहाँ पे कुछ सर्वर का टेक्निकल इशू है और इनवाइट हमारे साथ हमारी सीईओ, हमारी फाउंडर नजमा मलिक, कनाडा की मशहूर हस्ती पर्सनालिटी नजमा मलिक ने हमें ज्वाइन किया है, वो हम लोग को कुछ टेक्निकल सर्वर का इशू हो रहा है वो हमें गाइड कर रही है। और यहाँ पे चूंकि ये मेरा फर्स्ट सेशन है एनजेड डिजिटल टीवी के प्लेटफॉर्म से और मुझे बहुत आई एम रियली ऑनर्ड कि नजमा मलिक ने मुझे आज एंकर और होस्ट का इन्होंने मुझे जिम्मेदारी सौंपी है, और थोड़ा सा आप लोग अगर सबर करें तो हम अपनी ट्रांसमिशन को रिज्यूम करेंगे। जुनैद आप वापस आप ऐड करें, जुनैद आप आए ऑनलाइन और आप मुझे ना इनवाइट करें, मेरे पास यहाँ पे इनवाइट का बटन नहीं आ रहा है, इट्स जस्ट लाइक आई एम एज इन अ प्लेन कन्वर्सेशन विद यू पीपल, सो व्हाई डोंट यू कम ऑनलाइन एंड इनवाइट मी, लेट्स ट्राई दैट।